तो गुड मॉर्निंग गाइस, मैं हूं जिगर पटेल और आप देख रहे हैं मिस्टर बाइक का यूट्यूब चैनल। तो अभी हम आए गिरा वाटरफॉल और हमारी सेल्टस है वहां पे पार्क हो चुकी है और यहां पे पार्किंग के चार्ज 50 रुपीज़ हमारे पास से पे कर लिया है। और फिलहाल हमने मास्क लगा लिया और हेयर बहुत ही लंबे हैं तो कैप पहन ली है। तो ये है ध्रुव और साथ में आया है। तो चलो वाटरफॉल के पास चलते हैं। ऐसा खर्च भाई किसा में नाखी दो। तो गाइस हुआ क्या, हम अपना फ़ोन कार में भूल गए थे तो फिर से लेना है, यहाँ आना पड़ा। तो उसके चक्कर में हालत देखो बहुत ख़राब हो चुकी है। तो चलो फिर से चलते हैं एक बार। गाइस हम आ चुके हैं वाटरफॉल के पास और मेरे साथ है DHODIYA। तो अभी हम जा रहे हैं नीचे और देखो वाटरफॉल। तभी चलते हैं नीचे, देखते हैं सिनारियो। आज ना वेदर बहुत ही सही हो रहा है, सही वेदर, क्योंकि इतने दिन ना पूरा क्लाउड्स ने घेर के रखा था ना, तो मतलब सन की जो रोशनी आ रही नहीं, मतलब नीचे आ ही नहीं रही थी। और आज इतना ओपन हो गया है ना वेदर, आप वेदर देख लो एक बार पीछे। हम यहाँ पर आए और हमारे साथ दूसरा कौन आया है वो आपको दिखाता हूँ। तो ये मिसेस पटेल। तो मेरे साथ आई है मेरी फ्यूचर वाइफ और साथ में उसकी कजिन भी है जिनल। और पीछे दिखाता हूँ सिनारियो। तो ये देखो हम आए हैं गिरा वाटरफॉल, जो डांग का सबसे ब्यूटीफुल प्लेस माना जाता है। सापुतारा का उसके बाद सेकंड नंबर पे यही प्लेस आता है। और अभी डेवलपमेंट देखो, ये पूरा देखो, ये पूरा बन चुका है। तो बहुत ही डेवलप कर दिया है। बहुत टाइम हो चुका है, अभी फ़ोटो वगैरह क्लिक करेंगे और थोड़ा आगे जाके रेस करते हैं। चलो
गाइस हम लोग अभी नींबू शरबत पी रहे हैं और हमारा नींबू शरबत तैयार हो रहा है। तो गाइस अभी हम घर के लिए निकल रहे हैं, अभी अपने कार की ओर जा रहे हैं और डेवलपमेंट देख रहे हो पूरा गिरा धोध पे। ये पूरा जो शॉपिंग सेंटर बन गया है और बहुत ही अच्छा हो चुका है पहले से। पहले तो सिर्फ यहाँ से नीचे चले जाते थे, बस वही था। अब पूरा डेवलपमेंट हो गया है, तो बहुत ही बेहतरीन प्लेस है फ़िलहाल के लिए। तो चलो अभी हम घर के लिए निकलते हैं। बाय। तो गाइस यहाँ पे हमारा एक फ्रेंड हमें मिल गया है, एक्चुअली भाई जैसा ही है क्योंकि रिलेटिव में भाई लगता है। तो ये अपनी राइड साइकिल पे ही करता है, तो उसका भी ब्लॉग देखो भाई। पहले स्टार्टअप ही ये बिजनेस है, वो साइकिल पे ही अपनी राइड करता है, बहुत आगे तक जाता है। गाइस सपोर्ट करो, चैनल को सब्सक्राइब करो। चलो